बेबी, तुम्हें नहीं लगता सुनीता की साड़ी थोड़ी वैसी टाइप की थी? क्या बात कर रही हो यार, अच्छी तो थी और इनफैक्ट उसके फिगर पे ना काफी सूट भी कर रही थी। एंड यू नो, मैंने आज नोटिस किया उसकी कमर पे ना एक बहुत प्यारा सा तिल है। क्यूट ना? रियली? Accidents. They happen. Stay safe and drive India's safest car, Tata Nexon. Only car in India with a full 5-star crash safety rating by Global NCAP.